बारिश, गर्म या ठंडी हवाओं से करवट लेता मौसम बढ़ा देता है इन्फेक्शन का डर। हो सकती है सर्दी, खांसी, गले में खराश, सिर दर्द, सीने में जकड़न और लंग इन्फेक्शन। इन सब परेशानियों की एक अचूक दवा ओलियो हर्बल्स का हनी कफ सिरप। 100% हर्बल, कोई साइड इफेक्ट नहीं और फेफड़ों के लिए बहुत ही फायदेमंद।